हेलो गाइस। आई होप आप सब लोग सही होंगे। मैं भी सही हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम खेलेंगे नहीं, आपको दिखाएंगे हाउ टू सेट योर रिंगटोन इन योर सॉन्ग्स। मैं ਤੁਸੀਂ अपनी रिंगटोन मतलब कि गाने में चेंज करना चाहते हैं तो उसके क्या करना है। हमें कोई गाना डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है कि गूगल से जाके यूट्यूब तुम दस देंगे क्या करना है। तो गूगल ओपन करो, कोई ब्राउजर कोई भी चलूँगा, सर्च बार सर्च करना pagalworld.com। और क्या करना है, वाह आ गया पागल। पहले देख लो पागल वर्ल्ड, पहले ऑप्शन पर क्लिक कर देना pagalworld.com। एक ना कि बॉलीवुड जो तुझे गाना मैं सर्च करूँगा जो मैं गाना नहीं डाउनलोड किया एक ना कि डॉलर सिद्धू मूसेवाला। पहले मैं क्लिक कर दूंगे, फिर आ जाऊँगा। सब तो छेती छेती चले जाना, छेती छेती चले जाना, छेती चले तुझी यो आज। ओके ओके ओके, मैं इतने कितने भेज दूंगा वैबसाइट। फिर जाना pagalworld.com। छेती डॉलर दब के छेती अपना गो तुम छेती छेती डाउनलोड कर लेते हैं। वो बहुत ऑप्शन पाते हैं, चले जाओ। अब पहले वो डाउनलोड कर लेना 320 मैं करने को मैं फिर मेरी वेबसाइट पर जानी है। फिर तुम डाउनलोड कर लिया ना, डाउनलोड हो जाऊँगा। तुम जाना फाइल मैनेजर माई फाइल्स कोई भी मैं माई फाइल खोलूँगा जो मेरा गाने में डाउनलोड किए हुए हैं फेवरेट। तुझे कंट करना डाउनलोड्स जो तुझे किया हुआ कर दूँगा। मैं डाउनलोड किया हुआ तुझे ये फिर स्टार आपको फिर हटा दूँगा। तुझे पेपर रिंगटोन सेट कर लेने बाद करूँगा कि यार सुन थोड़ी देर की असली गाना, फिर तुझे जो सुन लेना। फिर तुझे अपना खोलनी है सेटिंग्स खोल ली। सेटिंग्स तुझे ना साउंड एंड वाइब्रेशन रिंगटोन भी थे एग्जैक्ट पे आके तुझे फिर जाना रिंगटोन। आप पहले करें तो बहुत सिम बहुत सिम होंगे कई को 2-4 मेरे को दो फिर जाऊँगे। आप प्लस बटन पर जाना, फिर सब वो दिखा दूंगा जो तुम गाने डाउनलोड किए हुए हैं क्योंकि मैं नेवर फोल्ड किया हुआ आओ सर्च करना ये गलती लग गया ना, देख सकते हो। मैं 2 सिम पर रखना कर लो तो बाद चो आ जाना। बाकी बाद चो फिर अपना अपना बड़ा सेट है। बाय गाइस।